नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नेहा और स्वागत है आपका मेरे चैनल हेल्दी लाइफस्टाइल टिप्स पर। आज मैं आपको बताने वाली हूं पुरानी से पुरानी खांसी से छुटकारा पाने के कुछ घरेलू और आयुर्वेदिक उपचार। घरेलू उपाय नंबर 1, तरल पदार्थ पिएं। गर्म पानी, चाय या सूप जैसे तरल पदार्थ बलगम को पतला करते हैं और गले को आराम पहुंचाते हैं। नंबर 2, शहद का उपयोग करें। शहद गले को आराम देता है और खांसी को कम कर सकता है। 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद न दें। नंबर 3, भाप लें। भाप लें, यह वायुमार्ग को साफ करने में मदद करता है। नंबर 4, धूम्रपान और धुएं से बचें। धूम्रपान करने या धूम्रपान करने वालों के आसपास रहने से खांसी बढ़ सकती है। नंबर 5, नमक के पानी से गरारे करें। 1 कप गर्म पानी में आधा या 3/4 चम्मच नमक मिलाकर गरारे करने से गले के बलगम को साफ करने और गले की खराश को शांत करने में मदद मिलती है। आइए जानते हैं अब कुछ आयुर्वेदिक और अन्य घरेलू उपचारों के बारे में। नंबर 1, अदरक। अदरक के टुकड़े चबाएं या अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर सेवन करें। आप अदरक का काढ़ा भी बना सकते हैं। नंबर 2, तुलसी। तुलसी के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से खांसी और जुकाम में आराम मिलता है। नंबर 3, मुलेठी। मुलेठी की कैंडी चूसना या इसका पाउडर शहद के साथ लेना फायदेमंद होता है। नंबर 4, मसाला चाय। लौंग, इलायची, दालचीनी और अदरक जैसी सामग्री से बनी मसाला चाय भी खांसी में राहत दे सकती है। Thanks for watching this video.